செல்வம் சென்னைக்கு வருவது சொந்த ஊருக்கு வருவது போலவே இருக்கின்றது என பிரதமர் மோடி நிகழ்ச்சி. விளையாட்டுத் துறையில் சாம்பியன்களை உருவாக்கும் பூமியாக தமிழ்நாடு திகழ்ந்து வருகின்றது என்றும் சென்னையில் நடைபெற்ற கோலாகல இந்திய விளையாட்டு தொடக்க போட்டியில் பிரதமர் மோடி தெரிவித்தார். தமிழ்நாட்டில் கோலாகல இந்திய விளையாட்டுப் போட்டிகளை பிரதமர் நரேந்திர மோடி இன்று 19/1/2024 மாலை தொடங்கி வைத்து விழாவில் பிரதமர் நரேந்திர மோடி, ஆளுநர் ஆர் என் ரவி, முதல்வர் மு க ஸ்டாலின் உள்ளிட்டோர் பங்கேற்றுள்ளனர். அப்பொழுது விழாவில் பிரதமர் மோடிக்கு வீரமங்கை சிலையை நினைவு பரிசாக முதல்வர் ஸ்டாலின் வழங்கினார். தொடர்ந்து ஆளுநர் மத்திய அமைச்சர்களுக்கு நினைவு பரிசுகளை வழங்கினார், உதயநிதி வழங்கினார். இன்று கோலாகலமாக தொடங்கியிருக்கும் கோலாகல இந்திய விளையாட்டுப் போட்டிகள் வரும் 31ஆம் தேதி வரை சென்னை, திருச்சி, கோவை, மதுரை ஆகிய நகரங்களில் நடைபெற இருக்கின்றன. இதற்கான தொடக்க விழா நிகழ்ச்சி சென்னை நேரு விளையாட்டு அரங்கில் நடைபெற்றது. பிரதமர் விழாவை தொடங்கி வைக்க விழாவில் தமிழக ஆளுநர் ஆர் என் ரவி, முதல்வர் மு க ஸ்டாலின் ஆகியோர் முன்னிலை வகித்தனர். மத்திய இளைஞர் விவகாரம் மற்றும் விளையாட்டுத்துறை அமைச்சர் அனுராக் சிங் தாகூர், மத்திய இணையமைச்சர் நிஷித் பிராமணிக், தமிழக இளைஞர் நலன் மற்றும் விளையாட்டு மேம்பாட்டுத்துறை அமைச்சர் உதயநிதி ஸ்டாலின் உள்ளிட்டோர் விழாவில் பங்கேற்றுள்ளனர். விழாவில் பிரதமர் மோடி பேசியதாவது, வணக்கம், சென்னை எனக்கு கூறியது. தனது உரையை தொடங்கிய பிரதமர் மோடி 2024ஆம் ஆண்டில் விளையாட்டுத் துறை சிறப்பாக தொடக்கமாக கோலாகல இந்திய விளையாட்டு அமைந்துள்ளது என்றார். தொடர்ந்து பேசிய அவர், தமிழ்மொழி மற்றும் தமிழ்நாட்டின் கலாச்சாரம் சொந்த ஊரில் இருப்பது போன்றவே உணர்வை தரும். தமிழ்நாட்டின் பாரம்பரிய விளையாட்டான சிலம்பத்தை தான ஆர்வமாக இருக்கின்றேன். சென்னைக்கு வந்தது சொந்த ஊருக்கு வந்தது போல இருக்கின்றது. விளையாட்டுத் துறையில் சாம்பியன்களை உருவாக்கும் பூமியாக தமிழ்நாடு திகழ்ந்து வருகின்றது. விளையாட்டில் சாதனை படைக்கும் நாடக இந்தியாவை மாற்ற விரும்புகிறேன் என்றார். முன்னதாக அருமை உடை தொண்டர், அசவாமை வேண்டும், பெருமை முயற்சி தரும் என்ற திருக்குறளையும் மேற்கொள்ளி காட்டினார். Friends, today we are not waiting for you to come to sports. We are taking sports to youth. साथियों, खेलो इंडिया जैसे अभियान गांव, गरीब, आदिवासी और लोअर मिडिल क्लास परिवारों के युवाओं के सपने साकार कर रहे हैं। आज जब हम वोकल फॉर लोकल कहते हैं तो इसमें स्पोर्टिंग टैलेंट भी शामिल है। आज हम लोकल लेवल पर खिलाड़ियों के लिए बेहतरीन सुविधाएं और अच्छे कॉम्पिटिशन्स ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। इससे उन्हें इंटरनेशनल लेवल का एक्सपोजर मिलता है। बीते 10 वर्षों में ऐसे अनेक इंटरनेशनल टूर्नामेंट्स हमने पहली बार भारत में आयोजित किए। आप कल्पना कर सकते हैं, देश की इतनी बड़ी कोस्टलाइन है, इतने सारे बीचेज हैं, लेकिन अब जाकर पहली बार दीव में बीच गेम्स का आयोजन हुआ है। इन गेम्स में मलखम जैसे पारंपरिक भारतीय खेलों के साथ साथ 8 स्पोर्ट्स शामिल थे। देश भर के 1600 एथलीट ने इनमें कम्पीट किया। इससे भारत में बीच गेम्स और स्पोर्ट्स टूरिज्म का एक नया चैप्टर शुरू हुआ है। इससे हमारी कोस्टल सिटीज को बहुत लाभ होने वाला है। साथियों, हमारे यंग एथलीट्स को इंटरनेशनल एक्सपोजर मिले और भारत ग्लोबल स्पोर्ट्स इकोसिस्टम का अहम केंद्र बने, ये हमारा संकल्प है। इसलिए हम 2029 में यूथ ओलंपिक्स और 2036 में ओलंपिक गेम्स भारत में कराने के लिए पूरी मेहनत से काम कर रहे हैं। आप सभी जानते हैं कि स्पोर्ट सिर्फ मैदान तक सीमित नहीं है, बल्कि स्पोर्ट अपने आप में एक बहुत बड़ी इकोनॉमी है। इसमें युवाओं के लिए रोजगार की अनेक संभावनाएं हैं। मैंने आने वाले 5 वर्षों में भारत को दुनिया की
तीसरी बड़ी इकोनॉमी बनाने की गारंटी दी है। इस गारंटी में स्पोर्ट्स इकोनॉमी की हिस्सेदारी भी बढ़े, यह हमारा प्रयास है। इसलिए बीते 10 वर्षों से हम स्पोर्ट्स से जुड़े अन्य सेक्टर्स का भी विकास कर रहे हैं। आज देश में स्पोर्ट्स से जुड़े प्रोफेशनल तैयार करने के लिए स्किल डेवलपमेंट पर बल दिया जा रहा है। वहीं दूसरी तरफ हम स्पोर्ट्स इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज से जुड़ा इकोसिस्टम विकसित कर रहे हैं। देश में स्पोर्ट्स साइंस, इनोवेशन, मैन्युफैक्चरिंग, स्पोर्ट्स कोचिंग, स्पोर्ट्स साइकोलॉजी, स्पोर्ट्स न्यूट्रिशन, इससे जुड़े प्रोफेशनल्स को हम प्लेटफॉर्म दे रहे हैं। बीते वर्षों में देश को पहली नेशनल स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी मिली। आज खेलो इंडिया अभियान से देश की 300 से ज्यादा प्रतिष्ठित एकेडमीज बन चुकी है। 1000 खेलो इंडिया सेंटर्स और 30 से ज्यादा सेंटर्स ऑफ एक्सेलेंस जुड़े हुए हैं। देश की नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में हमने स्पोर्ट्स को मुख्य करिकुलम का हिस्सा बनाया है। इसे स्पोर्ट्स को एक करियर के रूप में चुनने का एक जागरूकता बचपन में ही आ रही है। साथियों, एक अनुमान है कि आने वाले कुछ सालों में ही भारत की स्पोर्ट्स इंडस्ट्री करीब करीब 1,00,000 करोड़ रुपए की हो जाएगी। इसका सीधा लाभ हमारे युवा साथियों को होगा। बीते वर्षों में स्पोर्ट्स को लेकर जो ये जागरूकता देश में आई है, इसे ब्रॉडकास्टिंग, स्पोर्ट्स गुड्स, स्पोर्ट्स टूरिज्म और स्पोर्ट्स अपैरल जैसे बिजनेस में तेजी से वृद्धि हो रही है। हमारा प्रयास है कि स्पोर्ट्स इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग में भी भारत आत्मनिर्भर बने। आज हम 300 प्रकार के स्पोर्ट्स इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं। हमारा प्रयास है कि देश के अलग अलग हिस्सों में इससे जुड़े मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर का निर्माण हो। साथियों, खेलो इंडिया अभियान के तहत देश भर में जो स्पोर्ट्स इंफ्रा बन रहा है, वो भी रोजगार का बड़ा माध्यम बन रहा है। आज अलग अलग स्पोर्ट्स से जुड़ी लीग्स भी तेजी से बढ़ रही है। इससे भी सैकड़ों नए रोजगार बन रहे हैं। यानी आज हमारे जो युवा स्कूल कॉलेज में है, जो स्पोर्ट्स रिलेटेड सेक्टर में अपना करियर बनाना चाहते हैं, उनका बेहतर फ्यूचर, ये भी मोदी की गारंटी है।